हेलो मेरी कार्टून फैमिली, आपको मेरी ताली बड़ी जोर से सुनाई दी होगी। यस, मैंने इंट्रो सब चेंज कर दिया है। मेरा नया एडिटिंग सॉफ्टवेयर भी आ गया है। अब इस चैनल पे बढ़िया वीडियोस आएंगी, लेकिन अभी नहीं आएंगी। एक्चुअली अभी काफ़ी कार्य चल रहे हैं, आप जानते हैं। अभी सीबीएसई वालों ने कौन से धमाके किए हैं आपने सब न्यूज़ में सुने होंगे। तो अब जैसे टेम्परेचर बढ़ रहा है, अब गेमिंग में टेम्परेचर बढ़ाने के लिए मैं लेके आ गया हूँ ये आप देख सकते हैं, ये एंटी स्पोर्ट्स का H707। हाँ, H707 गेमिंग हेडफोन है। मतलब गेमिंग भी नहीं, बाकी कामों में भी आएगा। तो आज हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे। ये आपको फ्यूचर वीडियोस में दिखेगा। तो पहले इसकी स्पेसिफिकेशंस मैं आपको शो कर देता हूँ एक बारी। ये आप देख सकते हैं नीचे। इसमें अगर आपको दिख रहा हो तो 3.5 mm के जैक्स हैं, USB है, 50 mm के ड्राइवर्स हैं। आपको बता देता हूँ, शायद वो विजिबल नहीं होंगे। 50 mm के ड्राइवर्स हैं, एक डीप बेस है इसके अंदर, सॉफ्ट ईयर मफ्स है और इसकी एक ब्रेडेड केबल है। तो आप इस वाइट पैच को इग्नोर कर सकते हैं। ये काफी दिन पहले अमेजोन से आया था। प्लानिंग थी इसे बनाने की, बट एग्जाम्स थे तो इसको थोड़ा सा डिले किया गया है। मैंने इसको यूज करके देखा है, इसमें सच में बहुत ही अच्छी आवाज आती है। गेम्स अभी तक नहीं खेली हैं, वो इन फ्यूचर कभी बाद में खेलेंगे। तो खोलते हैं फिर इसको। यस, वैसे आप इधर देख सकते हैं कि ये कंपैटिबल है फोन, एक्सबॉक्स, एप्पल वगैरह। यस, तुमको ये स्ट्रगल्स करने होंगे इस डिब्बे को खोलेंगे। तो ये डिब्बा कुछ इस तरीके से है। इसकी मैंने को दिखा दिया था, इसकी कंपैटिबिलिटी काफी डिब्बों के साथ है। और यहाँ पे ये होल्डिंग के लिए, सॉरी मैंने इसको डिब्बे कह दिया, कंसोल्स के साथ है डिब्बे। अब इसे ओपन करेंगे। काफी ज्यादा पैकेजिंग है इसके अंदर, और ये मेरे को वायर ढंग से लग नहीं रही है कि हुआ है इसके। ओके, तो आप देख सकते हैं इसके अंदर की पैकिंग कुछ इस तरीके की आई है। खोल के देखते हैं, निकाल के देखते हैं। चलिए, आई होप इट इज विजिबल। मेरे को लगता है मेरे को अपनी डायरेक्शन चेंज करनी होगी इन सब काम के लिए। सो यस, अब मेरे लिए इजी है ये सब काम। वो देख सकते हैं इसके हेडबैंड कितने बड़े हैं, और इसका माइक ओमनी डायरेक्शनल है। ओमनी डायरेक्शन का मतलब नहीं पता, तो ओमनी डायरेक्शनल वो होता है जिसमें माइक किसी भी डायरेक्शन में हो सकता है। ये वायर्स का स्लॉट है, निकाल लेते हैं। और ये वायर इस वाले हेडबैंड से कनेक्टेड है, निकाला। इस वाइट डिब्बे की शायद हमें जरूरत नहीं है, तो इस वाइट डिब्बे को ओके। ये हेडफोन्स है, यहाँ पे एंटी स्पोर्ट्स भी लिखा हुआ है। ये देखिए, एंड ई स्पोर्ट्स। कैमरा फोकस ले रहा है नहीं, शायद। यहाँ पे रिंग है ताकि ये ज्यादा उलझ ना जाए। अच्छा, वेरी नाइस, काफी स्मार्ट लोग हैं। और यहाँ पे ओके, यहाँ पे ट्रिपल केबल वो दे रखा है हमें, तरीके का पोर्ट। ये दो 3.5 mm के जैक्स हैं ये, और ये USB है ताकि हम इसे कनेक्ट कर सके। और इस पे ये टैग सा लगा हुआ है, आप देख सकते हैं टैग सा। मेरे को लग रहा है ये इसकी ये RGB लाइट से जलाने के लिए, ये वाली RGB लाइट्स। सो चलिए इसे टेस्ट करते हैं। तो टेस्ट के लिए मैंने पहला वाला USB पोर्ट कनेक्ट किया है। आई होप आपको आवाज आ रही होगी, नहीं तो मैं सेकंड वाला पोर्ट भी कनेक्ट करने वाला हूँ। अगर वॉइस नहीं आई तो एडिटिंग में कट हो जाएगा उस पोर्ट का पार्ट। ये सेकंड मैं बात कर रहा हूँ, मैं इसको एडिटिंग में चेक कर लूंगा। आप मेरे को कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा कि माइक क्वालिटी अच्छी है क्या, क्योंकि मैं इसे एडिटिंग टाइप में ही सुन पाऊंगा, तो फिर मैं इसे वापस रिकॉर्ड तो शायद ही करूंगा। तो आप एक बार मेरे को कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा जी। तो मैंने बार सेकंड माइक के साथ, सेकंड पोर्ट के साथ भी एक बात की थी जो थी कमेंट सेक्शन वाली। तो मैंने दोनों जो 3.5 mm वाले पोर्ट के साथ ट्राई कर लिए। तो अगर वॉइस अच्छी है तो आप प्लीज मेरे को कमेंट में बताइएगा, क्योंकि अगर USB नहीं चल रही होगी कोई भी एक, मेनली सेकंड वाली, अगर उसमें आवाज नहीं है तो आपको पता नहीं चलेगा। तो आप प्लीज कमेंट करके जरूर बताइएगा मेरे को कि
क्या इसकी क्वालिटी अच्छी है माइक की, ताकि अगर जब मैंने बाद में यूज़ करूँगा तो मुझे पता चलना चाहिए। अब मैं एक बार इसको ऑफ कैमरा में, यस, तो मैं ऑफ कैमरा पे एक सॉन्ग चलाने वाला हूँ। मैं देखता हूँ इसकी डीप बेस कैसी है, इसकी जो कैमरे पे लिखा है कि इसमें डीप बेस है। लेट्स टेस्ट इट। ओके, सो इधर मैंने अपना साइड में लैब खोल लिया है। मैंने इसमें एक और चीज़ नोटिस करी है कि इसमें जो वॉइस है, वॉइस कंट्रोल का, वो एक्चुअली यहाँ पीछे की ओर है। ये है वॉइस कंट्रोल। आई होप यू कैन सी इट। यस, ये है वॉइस कंट्रोल के लिए। तो इसमें कोई ऑन द वायर कोई दिया नहीं है जैसे मेरे पुराने कॉस्मिक बाइट वाले हेडफोन्स में था। बट ये भी अच्छा है, इससे मैं बार बार मेरे को वायर में उस पॉइंट को ढूंढना नहीं पड़ता था जहाँ पे मैं उसकी वॉइस अप डाउन कर सकूं। लेकिन ये बेटर है। तो हम एक बार अब टेस्ट करते हैं सॉन्ग। वॉइस तो काफी अच्छी है। एक बार मैं आपको इसकी वॉइस आउटसाइड में सुना देता हूँ। ये मेरी यूट्यूब खोलते ही सबसे पहले आई थी पॉपी प्ले टाइम का चैप्टर 2। आई होप आपने पॉपी प्ले टाइम देखा होगा। ऑब्वियसली ये गेम आजकल हर जगह छाई हुई है। तो इसके चैप्टर 2 का मेरे को गेम ट्रेलर आया था, आपको लोगों को भी आया होगा। तो एक बार चेक करते हैं, मैं आपको भी सुनाता हूँ, शायद इसकी वॉइस बाहर भी आ रही होगी। रुकिए। देखिए, थोड़ी थोड़ी वॉइस सुनाई दे रही है। यस, नॉन कॉपीराइट के लिए मैं इसकी वॉइसेस चेंज कर दूंगा। कॉपीराइट वॉपीराइट नहीं आना चाहिए, बहुत बुरा होगा। रुक जाइए, अब एक बार देखते हैं कि इसकी आरजीबी जलती है। रुकिए रुकिए। ओ, ये देखिए, ये देखिए, आरजीबी लाइटिंग्स इसकी जलती हैं। और ये आपको कौन सा कलर दिख रहा है पता नहीं, लेकिन मेरे को तो रेड दिख रहा है। ये देखिए, मैं इसकी सारी वॉइसेस सुन पा रहा हूँ। ये काफी अच्छा है। जितना मतलब अभी तक मैंने जितने भी यूज किए हैं, इसके एक तो जो ईयर मफ्स हैं ये बहुत ही सॉफ्ट और बड़े हैं, और इसकी आरजीबी लाइटिंग से और भी ज्यादा कूल बनाती है। और ये जो भी आपको कलर दिखाई दे रहा है, मेरे को रेड दिखाई दे रहा है, मैं आपको फिर से बता दूं। तो ये सब है इस हेडफोन में। अब इन फ्यूचर जब वीडियोस आएंगी गेमिंग की, तब आपको इसका और कमाल देखने को मिलेगा। तो बस फिर आज के लिए बस इतना ही। ये काफी टाइम बाद वीडियो है, इसके बाद भी वीडियो काफी ज्यादा टाइम बाद आएगी, क्योंकि अभी करेंटली बोर्ड्स तक कोई प्लान नहीं है। बोर्ड जब फिनिश हो जाए तब रेगुलर वीडियोस का मैं ट्राई किया करूंगा। तब काफी नई गेम्स की वीडियोस आएंगी, लाइक वैलोरेंट एंड ऑल। तो फिर आपसे मिलते हैं उन सब वीडियोस में। तब तक के लिए खुश रहिए, और इस नए चैनल को पक्का सब्सक्राइब कीजिए। कमेंट में पक्का लिखिएगा कि माइक्रोफोन की वॉइस कैसी थी, और साथ ही साथ ये भी लिखिएगा कि जैसे मेरी नई एडिटिंग वगैरह है, ये सब आपको कैसी लगी। चलिए, तो मिलते हैं इन एनी अदर वीडियो। ओके, बाय बाय।